हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वी आर फाइनली बैक विद अनदर ब्लॉग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक कर खैरियत से मज़े में होंगे। तो आज का ब्लॉग शुरू करते हैं बिना किसी देर के। अभी हम आए घर से, गेट पे के ताला लगा हुआ है और ये हम आज एक वंडे की बोरी लेके आए हैं घर से, क्योंकि जिन्होंने हफीज़ भाई जो हैं जिन्होंने हमसे जानवर लिया ना, उन्होंने दे के गए थे ये वंडा। अब ये वंडा अंदर रखते हैं, उनको जानवरों को खिलाएंगे। मिलते हैं अब आपको अंदर चल के। चाचा आ गए हैं, दरवाज़ा खोल रहे हैं, फिर दरवाज़ा फिर अंदर चल के। तो गाइस अब मैं जा रहा हूँ वंडा उठा के अंदर रखने के लिए। तो गाइस ये वंडा जाएगा इस कमरे के अंदर। मैं दूध लाया हूँ इसका, ये यहाँ रखते हैं और आगे देखते हैं क्या करना है। अंडा कहाँ रखना है? लंगड़ा हुआ है बछड़ा अंडा वहीं पे। कहाँ? तो गाइस ये अभी पूछ रहा था मेरे से कि अंडा कहाँ रखना है। मैंने इसको बताया कि मैंने कहा कि इस कमरे के अंदर रखना है जहाँ ये पहले वाले अंडे रखते हैं हम। ये बोरी के नीचे से ये निकालो, वो पड़ा है, इसको निकालो, इसके ऊपर नंबरिंग दो और रखो। नंबरिंग पहले कहाँ? तो मैंने एक पर दी भी है। मेरी आते ही तो गाइस मेरी आते ही नज़र पड़ी है कि ना ये वाला बछड़ा जो है ये थोड़ा सा ना लंगड़ा कर चल रहा है। इसको पहले हम देखते हैं कि क्या है। गाइस ये थोड़ा सा ना अगली टांग से ऐसे चल रहा है। चलें इन जानवरों को उठाते हैं। वो वहाँ पे डॉग्स को भी खोल रहा है। ये मैं लाया था बॉल डॉग्स को खिलाने के लिए, अरे ये खेलते ही नहीं है इतना। ये देखें ये निकला है। चलें अभी इनको दूध डालते हैं और आपको भी दिखाते हैं। पाँव में आ रहे हैं। तो गाइस ये मैंने उठा के रख दिए हैं। ये देखे पीछे पीछे घूम रहे हैं। अब तो ये यूसुफ वो दूसरी बोतल इसमें पानी भर रहा है। आओ टॉमी, सिम्बा, ये तो मेरे पीछे पीछे घूम रहा है। जानवरों की अपडेट दें कि ये 6 जानवर भी बिक गए हैं। वो भाई के हैं जिनके उन्होंने खड़ाए हुए हैं। ये काले वाले को देखें, ये तो हाथ फिरवा रहा है अब। कबूतरों को भी अपडेट दें आप लोगों को। तो कबूतर चारों ही पिंजरे में हैं। उनके बच्चे भी देखें, बड़े बड़े हो रहे हैं अब तो। ये देखें। और मुर्गियों को भी एक दफ़ा चेक कर लेते कि आज फिर अंडा दिया है कि नहीं दिया। हाँ जी अंडा देते हुए वही देख रहा हूँ। तो गाइस ये यूसुफ वो कर रहा है, दूध शफल कर रहा है बोतल में। इनको भी देखें। टॉमी, ओ सॉरी सिम्बा, ओ दोनों आ गए। कबूतर भी आ गया। ये देखो दोनों कैसे खड़े हैं। तो गाइस अब दूध डालने लगे हैं। टॉमी इधर बेटा, टॉमी। ये इतने दूध पीते हैं। और जानवरों को भी देखें, ये भी यहीं खड़े हैं साइलेंट बनना, क्योंकि शुरू हो रहा है ना। मिलते हैं आप लोगों से साइलेज बनने के बाद। तो गाइस जानवरों को खाना डल चुका है
और ये कुछ जानवर यहाँ पे आके ठहर गए हैं, 3 जानवर। अब तो थोड़े ही बच गए हैं, बंदा गिन भी लेता है। और 3 वो खा रहे हैं ठहर के माशाल्लाह से। अभी वैसे उतना शौक से खा रहे नहीं हैं। चले हम चलते हैं यहाँ से, इनको डिस्टर्ब नहीं करते, इनको खाने देते हैं। और ये अब कबूतरों का दाना भी ख़त्म है, इनको दाना भी डालते हैं। तो मैं ये दाना निकाल रहा हूँ इसमें से, ये डालते हैं। थोड़ा सा अंदर दाना डाल देते हैं। चलें डॉग्स को देखें। तो जानवरों ने खा लिया, अभी आ गए हैं इधर, अभी घूमेंगे फिरेंगे। गाइस अब लोग बंडे को हम रख रहे हैं बोरी के अंदर, बोरी के नीचे बल्कि अंदर नहीं। रख भाई, इसको पकड़वा या उसको पकड़वा? चलो मैं इसको पकड़ लूँगा। अंडे बहुत महंगे हैं बेटा। इसकी दवा बताने का मकसद ही हमारा उसकी दवाई पहले देखो, इस पे वो ग्रीन वाला नहीं लगा हुआ। चलेगा इस बाहर चलते हैं, वंडा हो गया, अंडे तो नहीं दी आज मुर्गी ने, तो अब सोचते हैं कुत्तों का भी पिंजरा खोल देते हैं। ये भी बेचारे परेशान हुए पड़े हैं, ये देखें, इनका भी पिंजरा खोलते हैं, इन्हें भी अंदर करते हैं। आ जाओ भाई बच्चों, चलो अंदर चलो। चल भाई टॉमी आ जाओ। चलो अंदर चल, चलो अंदर चल भाई। सिम्बा अंदर चल, सिम्बा चलो भाई। ये तो गए अंदर। कबूतरों का भी इंतजाम लगा, पानी भर के रख दे एक में। कबूतर तो पहले ही अंदर है, वो देखे फीडिंग करवा रही है। कुत्ते की टांग आ गई दरवाजे के अंदर। किसकी आई है सिम्बा? तेरी? ये उस्ताद ही बेगारा था तेरा। गाइस चले डॉग्स को बंद करते हैं, दोनों ही अंदर हैं। अरे इनको मैं बंद कर लूँ, फिर मिलता हूँ आपसे। गाइस ये देखें, मैंने सारा बंद कर दिया। अब मुर्गियों को भी देख लें कि मुर्गी ने अंडा दिया कि नहीं दिया, क्योंकि कल इस टाइम दिया था, आज दिया नहीं है इन्होंने। अब देखें कि दिया है या नहीं दिया। गाइस अभी हमने देखा कि अंडा नहीं है इसके अंदर, अभी इसे बंद करते हैं, फिर कबूतरों को बंद करते हैं, फिर वो एक अदद दरवाज़ा खुला हुआ है उसे भी ताला लगाते हैं,
भाई इतनी देर में वो हो जाती है। गाइस ये देख सकते हैं आप, ये आप गलत कर रहा है। ये उतर गया था यहाँ से पर्दा इनका, तो गलत कर रहा है भाई। ये देखिए नीचे, यहाँ से इधर तो आए। वो बांदर सही ये है। अब लगा रहे हैं दोबारा। ये टिड्डे का काम है, इसलिए ये मैं टिड्डा देखें, टिड्डा कद भी नहीं पहुंच रहा। तो गाइस अब बारी है कबूतरों की, इनको भी करते हैं बंद और फिर चलते हैं हम घर। चला जा, ये हो गया बंद। चल चले दरवाजा अब हम जाने लगे हैं घर। ये बस आखिरी काम रह गया, ये दोनों दरवाजे बंद करते हैं और फिर चलते हैं। तो गाइस दरवाजा ये बंद हो गया है, अब ये वाले दरवाजे को भी बंद करते हैं। गाइस ये भी हो गया। इधर देख लें कोई सामान तो नहीं, ये दूध पड़े सुबह डालेंगे डॉग्स को और बस अब चलते हैं हम घर। गाइस आज का व्लॉग करते हैं एंड उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।